वेलकम फ्रेंड्स। स्वागतम दोस्तों। ठंड का मौसम चल रहा है जिसमें जुकाम लगना बिल्कुल ही आम बात है। इसी ठंड के मौसम को देखते हुए आज का वीडियो बना रहा हूं जिसमें हम जानेंगे जुकाम को ठीक करने वाली एक टेबलेट के बारे में। और इस टेबलेट का कॉम्पोजिशन है पैरासीटामोल, स्यूडोएफ्रिन तथा ट्राइप्रोलिडोन। इसे हम ट्राइप्रोलिडोन हाइड्रोक्लोराइड भी कहते हैं। और इस टेबलेट को जिस नाम से हम मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं उसमें रिकोफास्ट प्लस टेबलेट तथा नो कोल्ड प्लस टेबलेट, यही इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम है जो फ्रीली अवेलेबल है, जिसे मैं जानता हूं। इसके अलावा भी हो सकता है कोई दूसरी ब्रांड भी आपके एरिया में अवेलेबल हो, उसे आप खरीद सकते हैं। अगर यहाँ पे इन तीनों ही दवाओं के कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम में, स्यूडोएफ्रिन 60 मिलीग्राम में तथा ट्राइप्रोलिडोन यह 2.5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में होता है। और कुछ कंपनियां पैरासीटामोल 325 मिलीग्राम में भी मिलाती है। इसमें जो पैरासीटामोल है ये NSAID क्लास की दवा है। ये एनाल्जेसिक दर्द को खत्म करने, एंटीपायरेटिक बुखार को ठीक करने तथा एंटी इन्फ्लामेटरी सूजन को ठीक करने की प्रॉपर्टी रखती है, इस तरह का कार्य करती है। जो स्यूडोएफ्रिन है ये डीकंजेस्टेंट है, जिसका प्रयोग नाक में जब छोटी कैपिलरी जिसमें सूजन आ जाती है जिस कारण से नाक बंद हो जाता है उसको खोलने के लिए लिया जाता है। साथ ही जो ट्राइप्रोलिडोन है यह एक एंटीहिस्टामिनिक दवा है। यह जिसे हम एंटी एलर्जिक दवा भी कहते हैं। ये रनी नोज को, वाटरी आइज को इसे रोकने के लिए प्रयोग लाया जाता है। अगर यहाँ पे हम जाने यह जो टेबलेट है कितने रुपए में हमें मिल जाती है, तो इसकी जो सामान्य प्राइस है 4 रुपये से लगाकर 5 रुपये की MRP में प्रति टेबलेट आपको मिल जाती है। और जब आप 10 टेबलेट की स्ट्रिप खरीदते हैं तो वो 40 से 50 रुपये MRP में आपको मिल जाती है। अब यहाँ पे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि शुरुआत में हमने जान ही लिया था कि इस टेबलेट का प्रयोग जुकाम को ठीक करने के लिए लिया जाता है, जिसे हम कॉमन कोल्ड कहते हैं। यह वह स्थिति जिसमें व्यक्ति को ठंड के कारण नाक बहना या नाक बंद होना जैसी स्थिति होती है, साथ ही छींकें आने लग जाती है, आंखों में पानी आना, हल्का सिर दर्द होना, बदन दर्द होना, बुखार आ सकता है, साथ ही गले में कुछ खराश या गले में दर्द हो सकता है। इस तरह की स्थिति को हम जुकाम कहते हैं। और इस कॉमन कोल्ड को ठीक करने के लिए यह टेबलेट दी जाती है। यदि किसी व्यक्ति को जुकाम नहीं हुआ है, सिर्फ फीवर ही हो रहा है, खाली बुखार हो रहा है, तब भी इस टेबलेट का प्रयोग लिया जा सकता है, क्योंकि इसमें पैरासीटामोल है और ये 500 मिलीग्राम में तो बुखार को भी ठीक कर देती है। और कई बार यह देखा गया है ठंड के मौसम में व्यक्ति को जुकाम तो नहीं लगता, लेकिन उसका कान में दर्द होने लग जाता है। और यह दर्द होता है ठंडी हवा कान में जाने के कारण, नाक के रास्ते से जाने पर कान में जो नस है उसमें सूजन आ जाती है। तो इस कान को दर्द को ठीक करने के लिए, जो नस में स्वेलिंग आई है उसको ठीक करने के लिए भी यह टेबलेट दी जाती है। ओवरऑल जुकाम तथा जुकाम से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। इसको किस तरह से लेना है, इसकी डोज क्या रहती है, तो इसकी डोज 12 वर्ष से ज़्यादा उम्र का जो बच्चा है, एडल्ट है तथा ओल्ड एज पेशेंट है, इन सभी में एक जैसी ही रहती है। इस समय एक टेबलेट सुबह शाम या एक टेबलेट दिन में 3 बार दी जा सकती है। और कोई बच्चा है जिसकी उम्र 6 साल से लगाकर 12 साल तक की है तो उसे आधी टेबलेट दी जाएगी। यह भी दिन में 2 बार या दिन में 3 बार दी जा सकती है। इस टेबलेट को खाने के बाद में लेना होता है। और इस टेबलेट की जो ड्यूरेशन है वो 3 दिन से लगाकर 7 दिन तक होती है। जब भी आपकी जुकाम ठीक हो जाए इसे लेना बंद कर सकते हैं। और एक बात बताना चाहूँगा, यदि आपको शुरुआती स्टेज में जुकाम लगा ही है, दूसरे तीसरे दिन ही आप मेडिसिन ले रहे हैं, तो सिर्फ ये अगर टेबलेट ही लीजिए, हम एंटी कोल्ड टेबलेट कहते हैं, तभी सफिशियंट है, आपका जुकाम ठीक हो जाता है। और यदि इस टेबलेट को लेने से आपको जुकाम में ज़्यादा फायदा नहीं हो रहा तो उस समय आपको कुछ एंटीबायोटिक साथ में लेनी होती है। जैसे जुकाम में जो एंटीबायोटिक दी जाती है उसमें एजिथ्रोमाइसिन सबसे प्रमुख एंटीबायोटिक है, जो गले के दर्द को जल्दी ठीक करती है और जुकाम को ठीक करती है। एडल्ट में 500 मिलीग्राम दी जाती है। और यदि कोई व्यक्ति एजिथ्रोमाइसिन से एलर्जिक है, वह नहीं ले पा रहा, तो उस समय वो सिफिक्जिम 200 मिलीग्राम 200 मिलीग्राम की टेबलेट ले सकता है। यह टेबलेट सुबह शाम एक दी जाती है। और एजिथ्रोमाइसिन दिन में 1 टेबलेट ही होती है और टोटल 3 दिन का ही उसका डोज रहता है। तो यह कुछ एंटीबायोटिक जुकाम में दी जा सकती है। और किसी को खांसी चल रही है तो उसको खांसी को रोकने के लिए दवा दी जा सकती है। लेकिन खांसी को रोकने के लिए अलग अलग दवा आती है, ड्राई कफ के लिए आती है, वेट कफ के अलग आती है। यदि इसकी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं तो ऊपर आई कार्ड पर क्लिक करके इसकी डिटेल जान सकते हैं, कब कौन सी सिरप देना ठीक रहता है। तो इस तरह से इसकी डोज ली जाती है। अब अगर इसके साइड इफेक्ट को जाने तो हालांकि कॉमन मेडिसिन है, ज़्यादा कोई साइड इफेक्ट नहीं होते। एक कॉमन साइड इफेक्ट वो है इसको लेने से बहुत ज़्यादा नींद आएगी, ये एक साइड इफेक्ट देखने के लिए मिल सकता है। इसके अलावा कोई ड्राउजीनेस रहना, व्यक्ति को हल्का सिर दर्द हो सकता है, बदन दर्द हो सकता है, नोजिया की शिकायत हो सकती है, नर्वसनेस थोड़ा बहुत फील हो सकता है। हालांकि ये नहीं दिखाई देते, फिर भी यदि किसी व्यक्ति को ये साइड इफेक्ट हो तो इस टेबलेट को नहीं ले, कोई दूसरी टेबलेट आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, छोटी सी जानकारी थी एंटी कोल्ड टेबलेट के बारे में, जिसकी पॉपुलर ब्रांड है नो कोल्ड प्लस टेबलेट तथा रिकोफास्ट प्लस टेबलेट। उम्मीद करता हूँ अच्छी जानकारी मिलने के साथ आपको वीडियो जोर से पसंद आया होगा।
यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जो से सब्सक्राइब कर दे, जो पास में बेल आइकन से जरूर दबाए, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो मुफ्त में देख सके। आप अपने दोस्त मोहित आदिज के साथ देख रहे थे अपने यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन। थैंक यू फ्रेंड्स, टेक केयर एंड बी केयरफुल मेडिसिन यूजर्स।